हाँ भाई, क्या कर रहे हो? सर आज भाई की बाइक जो खराब हो गई है माशाल्लाह से जो है ना आप आए हुए हैं भाई। और मिसिंग भी कर रही थी तो इसको सेट कर रहे हैं। तो लाए अच्छा। भाई प्लग दें। बाइक का जो है ना इसका प्लग खराब था, ठीक है, ये प्लग चेंज कर रहे हैं तो इंशाल्लाह प्लग डालने से गाड़ी इनकी सेट हो जाएगी। ये भाई प्लग डाल दिया, सही है। अभी स्टार्ट करके फिर भाई को जो है ना इसका साउंड चेक कराते हैं और जो मसला था उसका हल हो जाएगा इंशाल्लाह। पहले वाले पलक की हालत देख लें, फुल सपाटा हो रहा है। ट्यूनिंग व्यूनिंग कराएं इंशाल्लाह सेट हो यार, ट्यूनिंग कराने की है, इंशाल्लाह आने वाले दिनों में ट्यूनिंग करेंगे। जाएगी।